भाई यहाँ पे कांड हो गया है क्या? एक्सीडेंट हो गया है क्या यहाँ पे? लंबो अपना रोनिन अब तक चल चुके हैं 12,720 किलोमीटर। तो अब तक का रोनिन के साथ में मेरा एक्सपीरियंस चले आप लोग को साथ शेयर करते हैं। फिर इसकी वजह से नॉइज आया ना, बहुत ही ज़्यादा कीचड़ घुस गया ना। यस गाइस, तो अभी मैं हूँ दार्जिलिंग का बहुत ही खूबसूरत प्यारा सा तकदा टी गार्डन पे, ठीक है। तो यहाँ पे जो वाइट कलर का फ्लावर खिल रहा है, तो ये पेड़ है, चाम का पेड़ है, तो बहुत ही खूबसूरत पेड़ है। तो ये जगह, ये तकदा टी गार्डन 6 माइल से ऐसे 2-3 किलोमीटर के डिस्टेंस में है। तो आप लोग यहाँ पे आके वीडियो बना सकते हो, रील्स बना सकते हो और टाइम स्पेंड कर सकते हो, ठीक है। तो अभी मेरे साथ में है मिस्टर जोएल ब्रोडा। हेलो एवरीवन। ओके, हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू चैनल। तो आज फिर न्यू डे न्यू व्लॉग, फिर से एक और नए कहानी। तो कहानी आज अपने साथी का यानी कि दोस्त का छोटे मोटे काम करवाना है, ठीक है। तो वो काम क्या करवाना है वो आप लोग को मैं मोटो ब्लॉग सेटअप पे ही बताऊंगा। जो भाई चलो फिर यहाँ से निकलते हैं। आफ्टर नेपाल राइड अपना रोनिन में थोड़ा बहुत इश्यू आया है, तो चेन नॉइज़ बहुत ही ज़्यादा आ रहा है, ठीक है। और ब्रेक पैड भी चेक करेंगे। रोनिन जो राइड करने में जो मज़ा है ना, वो मज़ा वो फील नहीं आ रहा है मेरे को, क्योंकि वो चेन बहुत ही ढीला हो गया है और बहुत ही ज़्यादा नॉइज़ आ रहा है। इसकी वजह से शायद मेरे को वो जो रोनिन चलाने में जो फील आता है, जो मज़ा आता है ना, वो मज़ा नहीं आ रहा है, ठीक है। यस गाइस, तो हम लोग पहुँच गए लामाटा पे, ठीक है। तो बहुत दिनों बाद आज फिर से मैं हिंदी से ब्लॉग बना रहा हूँ। जो मेरा डेली व्यूअर्स है उन लोगों को पता है कि कभी मैं नेपाली से बनाता हूँ, कभी हिंदी से बनाता हूँ। तो आज का ये ब्लॉग हिंदी से बना रहा हूँ, ठीक है। तो बहुत सारे भाइयों ने कमेंट किया था कि हिंदी से बनाओ, नेपाली हम लोग को समझ में नहीं आता है। तो ये ब्लॉग आप लोग के लिए। और गाइस, आप लोग कमेंट बहुत ही कम करते हो, ठीक है। आप लोग कमेंट बहुत ही कम करते हो। कमेंट बेझिझक कमेंट कीजिएगा, कुछ भी कमेंट कर सकते हो, जैसे कि बाइक से रिलेटेड कुछ भी क्वायरीज हो, कुछ भी क्वेश्चंस हो, आप लोग बेझिझक कमेंट में लिख सकते हो। मैं हर कमेंट का आंसर दूंगा, ठीक है। और आप लोग कहाँ से दिख रहे हो मेरा वीडियो, वो भी कमेंट में लिख लेना, क्योंकि मेरे को भी पता चलना चाहिए ना मेरा कितना हिंदी सब्सक्राइबर कहाँ से देख रहे। आप लोग को एक कमेंट से ना मेरे को मोटिवेशन मिलता है, ठीक है। तो इसलिए कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो सबसे पहले यहाँ से जाएंगे हम लपचू, ठीक है। लपचू में जाएंगे, अपना रोनिन को नहलाएंगे, धुलाएंगे। उसके बाद वहाँ पे गर्मा गर्म चाय पी के निकलते सीधा फिर टिस्टा की तरफ। टिस्टा में जाके वर्कशॉप पे अपना रोनिन का छोटे मोटे काम करवाना है। तो लामाटा भाई बहुत ही खूबसूरत एक विलेज है, ठीक है। तो आप लोग भी यहाँ पे रुक सकते हो। यहाँ पे बहुत सारे होम स्टे, होटल, रेस्टोरेंट वगैरह है। और मेरे राइट साइड में है इको पार्क, ठीक है, लामाटा इको पार्क। तो यहाँ पे भी बहुत सारे टूरिस्ट लोग को आना जाना लगा रहता है। तो ऊपर में देख सकते हो बहुत ही खूबसूरत इको पार्क। टुडे इज़ 8 मार्च 2025, ठीक है। मार्च का महीना चल चुका है, लेकिन ठंड अभी तक दार्जिलिंग में नहीं गया है। और मेरा जो राइडिंग ग्लोव्स था, ठीक है, वो राइडिंग ग्लोव्स नॉर्थ सिक्किम राइड में मैंने कहीं पे छोड़ दिया, कहीं पे भूल गए मैं। तो जैसे कि आप लोग को पता है कि आपका भाई थोड़ा बहुत भुलक्कड़ है, एब्सेंट माइंडेड है। तो बाद में एक राइडिंग ग्लोव्स भी खरीदना है गाइस। और गाइस बहुत जल्द मैं एक ट्रिप मारने वाला हूँ, ठीक है। इसीलिए अपना रोनिन का थोड़ा बहुत सर्विस करवाना तो बनता है ना। भाइ चिया हुन्छ? दुईटा बनाइदो न। यस गाइस, तो मैंने लप्चू में अपना रोनिन को नहीं धुलाया, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा क्राउड था ना, बहुत ही ज़्यादा भीड़ था। तो बाद में इसको नहलाएंगे, धुलाएंगे।
तो मैं पहुंच गए पेसोक पे, ठीक है। ये भी एक छोटा सा खूबसूरत व्यू पॉइंट है। तो यहाँ पे चाय का चुस्की का मज़ा लेते हैं। सही है ना? सही है। Cheers। ठंड के मौसम में गर्मा गर्म चाय का चुस्की होने के बाद डाउन हिल होते हुए हम लोग जा रहे हैं, ठीक है। ये भी एक व्यू पॉइंट है पेसोक का। यहाँ पे भी बहुत सारे टूरिस्ट लोग का भीड़ भाड़ रहता है। अभी भी देखिए टूरिस्ट लोग। अपना रोनिन अब तक चल चुके हैं 12,720 किलोमीटर। तो अब तक का रोनिन के साथ में मेरा एक्सपीरियंस चले आप लोग को साथ शेयर करते। फिर देखिए रोनिन मैंने लिया था 2024 में लिया था। अभी 2025 करीब 8 मंथ्स हो चुका है, 8 मंथ्स या 9 मंथ्स हो चुका है। तो मेरा एक्सपीरियंस मैं बहुत ही अच्छा रहा। वो भी मैं आप लोग को नहीं कह सकता क्योंकि ठीक ठाक रहा एक्सपीरियंस रोनिन के साथ। देखिए ऑफ रोडिंग भी ठीक ठाक है रोनिन में। यदि आप लोग सिंगल राइड करते समय एक्सट्रीम ऑफ रोड भी आप लोग कर सकते हो रोनिन के साथ, लेकिन डबल राइड एक्सट्रीम ऑफ रोड में थोड़ा दिक्कत होगा। नीचे सेंटर स्टैंड में टच होता है और इसका जो टायर है ना, टायर का साइज थोड़ा छोटा होने के कारण से थोड़ा ऑफ रोडिंग में वो गड्ढे वड्ढे में और वो जो पत्थर में थोड़ा बहुत आप लोग को परेशानी होगा, ठीक है। सिटी राइड के लिए बहुत ही अच्छा है, बहुत ही बढ़िया है बाइक। सिटी राइड और हाईवे राइड के लिए भी ठीक ही है, ठीक ठाक है। और अब तक का मेरा रोनिन के साथ एक्सपीरियंस ठीक ठाक रहा। उतना खास भी नहीं रहा, अच्छा भी नहीं रहा, बुरा भी नहीं रहा, ठीक है, ठीक ठाक है। इसका जो एडजस्ट नोट और मीटर कंसोल और माइलेज, ये 3 चीज़ मेरे को रोनिन में बहुत ही अच्छा लगा। हम लोग जा रहा है टिस्टा त्रिवेणी। Messing with my head again. You had your heart set on me, but these feels they come and go, and they come so easily. Tell me what it is about you that I can't forget. Don't you? यस गाइस, तो पहुंच गए टिस्टा का वर्कशॉप पे। ओ यहाँ पे और भी बहुत सारे बाइक है। लो जा रहा कड़ा। पिछली बार जब आया था मैं, उस टाइम ये जो बहुत ही जगह पे टायर पंचर हुआ था, ठीक है। तो यहाँ पे लिक्विड वो जेल लगा के बनवाया था। तो इसका एयर प्रेशर भी चेक करेंगे, हवा कितना है। अभी तो ठीक ठाक चल रहा है, लेकिन फिर भी चेक करेंगे। और उसके बाद ये जो चेन बहुत ही ड्राइव हो चुका है, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा चेन नॉइज़ आ रहा है। वो चेन भी देखेंगे कि चेन के कारण नॉइज़ आ रहा है या फिर कुछ और है। और ये पूरा खोल के, ठीक है, यहाँ पे और वहाँ पे खोल के पूरा वो चेन स्प्रॉकेट भी साफ़ करेंगे। और ब्रेक पैड चेक करेंगे, आगे का, पीछे का और आगे का। तो ये चेक मारो गाइस। 4 अक्टूबर 2023 में लैंडस्लाइड के वजह से पूरा यहाँ पे यहाँ का एरिया तहस-नहस हुआ था। अब टिस्टा रिवर शांत होके बह रहा है, आप लोग चेक कर सकते हो। एक्चुअली मेरा जो ग्लास मैंने सिलगुड़ी में बनाया था, ठीक है, आप लोग ने वो वीडियो दिखा होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आके मेरा को थोड़ा अनकंफर्टेबल फील होगा हुआ, इसी कारण से मैंने चेक किया। तो ये चेक करो गाइस, यहाँ का जो ग्लास है ना वो वो ग्लास कहीं पे गिर गया है, यहाँ पे ग्लास ही नहीं है, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा गंदा हो चुका है बाइक, है ना। आफ्टर नेपाल राइड मैंने बाइक वॉश ही नहीं किया। हाँ, कितने दिन पहले आया था? मैं कितने दिन पहले, शायद 20-25 दिन हो गया ना। ये जो टायर में जेल डाला था आपने, ये भी चेक करना है, हवा कितना है नहीं है। बहुत ही ड्राइव हो चुका है ना। एक आवाज़ है, वो नॉइज़ आ रहा है, खट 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 के ऐसा नॉइज़ आ रहा है, बहुत ही इरी कर रहा है वो। ये कलर थोड़ा लाल जैसे हुआ ना, ऐसे होता है क्या? ऐसे होता है। ऐसे होता है।
थे, अभी भी चलेगा ना? एक छोटा सा वो चेन पॉकेट निकालने के लिए पूरा खोलना पड़ेगा, क्रश गार्ड और ये क्या है, ब्रेक लीवर है ना। तो मेरे को लगता है कि जो चेन पॉकेट के अंदर में बहुत ही कीचड़ घुस गया है, इसी कारण से नॉइज़ आ रहा है, इसलिए मैं ये खोलने जा रहा हूँ। अंदर देखते हैं कि कीचड़ कितना घुसा है। हाँ, भाई बोल रहा है कि ये रोनिन का काम पहली बार कर रहा है। ओ भाई साहब, चेक मारो भाई, इतना ज़्यादा कीचड़ घुस गया है ना अंदर में, इसको पूरी तरह से साफ करना होगा, ठीक है? शायद इसकी वजह से नॉइज़ आया है। तो अभी जो चेन पॉकेट के जो कवर उतारा भैया ने, तो भीतर में बहुत ही ज़्यादा कीचड़ घुस गया, ठीक है? इसी कारण से चेन में नॉइज़ आ रहा होगा शायद, मेरे ख्याल से। क्योंकि हम लोग जब बाइक का सर्विसिंग करते हैं सिर्फ आगे का जो चेन साफ करते हैं, ठीक है? लेकिन जो ये छोटा वाला चेन पॉकेट को हम ध्यान नहीं देते, इसी कारण से रोनिन में चेन नॉइज़ आता है। चलिए फिर इसको साफ करते हैं प्रॉपर तरीके से। और जो ये लाइट है ना, फॉग लाइट, ये वाइट कलर का जलता है, लेकिन जो येलो कलर का है ना वो नहीं जलता है। अपना जो चेन पॉकेट का काम हो चुका है, ठीक है? वो साफ कर दिया भैया ने, और ये चेन थोड़ा ढीला हो गया है, वो भी टाइट कर रहा है। चाय सबके लिए? अच्छा, थैंक यू भाई, थैंक यू। हाँ वो भाई, ओ जुएल जो ये मुफ्त का चाय पी लो। फॉग लाइट में थोड़ा कभी जलता है कभी नहीं जलता है ना, वो लाइट फॉग लाइट देख रहा है। तो बाकी काम हो गया है, और चेन क्लीन करना है। चेन लूब लप्सू में जाके ही करेंगे, पहले बाइक वॉश करेंगे लप्सू में जाके, उसके बाद चेन लूब करेंगे। तो यहाँ से मोटन का चेन लूब लेंगे। ना ज़्यादा टाइम लगा फॉग लाइट सेट करने में, लेकिन फाइनली अपना जो भैया सीनियर मैकेनिक ने चेक कर दिया, तो अपना जो फॉग लाइट का सॉल्यूशन सॉल्व होने जा रहा है। क्योंकि जो स्विच का इशू नहीं है एक्चुअली, जो वायर का तार का इशू था। 50 थे। कितना है? 50 डाल दिया भाई साहब। ट्यूबलेस टायर के लिए ये जेल मैंने लगाया था, ठीक है? बहुत ही जगह पे छेद हुआ था, टायर पंक्चर हुआ था। तो बिफोर शायद 1 मंथ मैंने लगाया था। हाँ, चेन भी साफ करो। तो ये लगा कि कुछ तो फायदा हुआ। चलो एकदम प्रॉपर तरीके से पूरा साफ कर दीजिएगा, ठीक है? जो बाइक में जो फॉग लाइट इशू आया था, ठीक है? कभी जलता था कभी नहीं जलता था, वो इशू भी सॉल्व हो गया। क्योंकि ये जो वायर का कनेक्शन था वो लूज हो रहा था, लूज होने के कारण से ये प्रॉपर तरीके से ये फॉग लाइट नहीं जल पा रहा था। अभी वो इशू भी सॉल्व हो गया, अभी ये प्रॉब्लम भी सॉल्व हो गया। यस गाइस, तो फाइनली अपना साथी यानी कि दोस्त का काम हो चुका है, ठीक है? तो जितनी भी प्रॉब्लम था वो सभी सॉल्व हो गया। चेन में जो नॉइज़ आ रहा था, ठीक है, वो नॉइज़ आना बंद होता है या नहीं, वो फिर चला के देखते फिर। और मोटल का मैंने ये चेन लूप अलग से ले आए। भाई इसको डाल दो तो बैग के अंदर में। यहाँ पे बहुत ही अच्छा काम करता है हमारा भैया का नाम क्या है? मुकुंद सरकार माने बंगाली ना? बंगाली, अच्छा, बहुत ही अच्छा काम करता है। मेरा बाइक का जितना भी प्रॉब्लम वो सॉल्व हो गया है मोटामोटी। तो निकल दे भाइ, ठीक है? ल भाइ, यहाँ हाम्रो भाइसँग पनि भेट भयो है। भाइको नाम के भन्नुभयो? ओके ल। तो भाई यहाँ पे कांड हो गया है क्या? एक्सीडेंट हो गया है क्या यहाँ पे? लम्बो के भएको यहाँ? हिर्काको? त्यो दुईटा भाइ चाहिँ आएन त स्वात्तै कि भाइ। हजुर जहिले त रोक्नु पर्यो नि अब। हजुर मोड्दै थियो नि त्यो दुई भाइ त। भरे पछिको भाइ पनि ल्याम्मै हिर्कायो। ए मान्छे चाहिँ के नि भन? मान्छे के भने त्यो भाइलाई चाहिँ जोगायो नि अब। हुनु नि अप्ठ्यारो छ नि त यहाँनिर बाटो है। ड्राइभको पनि केही दोष छैन, कसैको पनि दोष छैन। यो चाहिँ यो ब्रेक लगाएको थियो होला है, घ्याच चाहिँ यो गाडीले चाहिँ ब्रेक लाग्थ्यो होला नि त उकालोमा है? हैन, के त्यो गाडी रङ साइड आइदियो नि त। ए बाइक आएको थियो?
उता जान्छ ए हजुर हजुर थियो नि ऊ भागे नि त्यो बाइक चलाउनु चाहिँ भाग्यो हजुर हजुर तर त्यस्तो डरलाई नोक्सान त भएन रहेछ हल्का चाहिँ त्यहाँ लागेछ है अलिकति हल्कै भयो कि अब मैले तपाईँकोलाई हिर्काएको होइन तपाईँले हिर्काएको अझै होइन होइन नि माथिबाट बाइक आउँदै थियो भने त दोष होइन नि यो कि त त्यसलाई उडाउनु पर्ने सिन हजुर हजुर फेरि कहाँबाट आएको यत्रो ठुलो बाटो हेर्नु न ए तपाईँले त घ्याचै रोक्नु पऱ्यो है घ्याचै रोक्नु पऱ्यो नि ए पछाडि चाहिँ गाडी थियो होला नि त्यो है ए हजुर हजुर हुन्छ नि फेरि त्यस्तो हेर्नु न अब रङ साइड त छैन हजुर हजुर सबै छेपेर अब बाइक चाहिँ कहाँबाट आयो यहाँबाट आएर चाहिँ यस्तो भयो ए भर्खर भर्खर त्यो गए पनि होला ल त्यो यो MT-15 होला एउटा दुईजना थियो ए हजुर हजुर हुन्छ दाजु बिस्तारै पेसोक से जो टिस्टा उतरने वाला जो रास्ता है ना ये रोड ये बहुत ही खतरनाक रोड है यहाँ पे बहुत सारे गाड़ी बाइक का ऑलरेडी एक्सीडेंट हो चुका है तो अभी भी एक कांड हो गया भाई वो ड्राइवर भैया बोल रहा था कि एक बाइकर जो कि थोड़ा स्पीड में था ठीक है तो उसने टर्निंग में मोड़ने से पहले क्या होता है कि टर्निंग में बड़ा टर्निंग लेना पड़ता है ना तो उसने थोड़ा छोटा टर्निंग लेके नीचे उतर रहा था ठीक है लेकिन अचानक से वो गाड़ी आ गया तो वो लड़का थोड़ा स्टीयरिंग घुमाएगा थोड़ा दूसरी तरफ मोड़ दिया इसी कारण से वो ड्राइवर भैया ने वो गाड़ी को रोकना पड़ा तो इसी के चलते वो बैक का जो गाड़ी आ रहा था वो बैक का गाड़ी ने वो भैया का गाड़ी को ठोक दिया अरे भाई इसी कारण से ये जो रास्ते में थोड़ा सावधान होकर थोड़ा केयरफुली ड्राइविंग और राइडिंग करना पड़ता है भाई ओ भाई साहब बेमौसम का बारिश बरसने लगा आसमान से ओ भाई ये चेक मारो ओ भाई साहब यस गाइस तो लप्चू पहुंच गए अपना रोनिन बहुत ही गंदा हुआ है तो पहले रोनिन को धुलाएंगे नहलाएंगे और यहाँ पे थोड़ा बहुत चाय पियेंगे नाश्ता खाएंगे इस गाइस तो अपना बाइक वॉश हो रहा है तो लप्चू में कॉफ़ी पी रहा हूँ गर्मा गर्म एकदम ठंडे ठंडे मौसम में गर्मा गर्म मोमोज का मज़ा ले रहे हैं हम लोग लप्चू में अब मोमो खाने के बाद एकदम गर्मा गर्म आलू भुजा वो चेक मारो गाइस अपना ज्वेल ब्रो जो कि ठंड से मारे पूरा एक्सरसाइज कर रहा है पूरा वर्कआउट कर रहा है ठंड से मारे इतना ज़्यादा ठंड हुआ तुमको इतना ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा अरे भाई साहब तो बाइक वॉश करने के बाद सीधा हम लोग पहुंच गए बगदाद टी गार्डन पे ठीक है तो सबसे पहले अपना रोनिन का चेन लूप करते हैं और जो चेन से जो नॉइज़ आ रहा था ठीक है नॉइज़ आना बंद होता है नहीं होता है वो आप लोग को चेन लूप करने के बाद थोड़ा राइट करके बताएंगे फिर टिस्टा में मैंने चेन क्लीन ऑलरेडी कर दिया था और लप्सी में आके बाइक पूरा वॉश करके तगदा में आके फिर से ये चेन लूप किया तो अब थोड़ा राइट करके देखते हैं कि चेन से नॉइज़ आना बंद हुआ है या नहीं हुआ है वो आप लोग को थोड़ी देर में बताऊंगा चलो फिर यहाँ से निकलते हैं What does perfect even mean? गाइस वो चेन से बहुत ही ज़्यादा नॉइज़ आ रहा था और मेरे को बहुत ही इरी कर रहा था ठीक है और चेन पॉकेट साफ करके चेन क्लीन करके और चेन लूप करके वो जो चेन नॉइज़ का जो इशू था ठीक है वो इशू एक्चुअली सॉल्व हो गया तो वो चेन नॉइज़ आना बंद हो गया